रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी तो दोस्तों, ये टावर क्रेन का सामान आ चुका है। ये 5 टावर क्रेन का लगभग सामान है पूरा, बाकी सामान अभी आएगा। ये सामने हाईवे रोड है और ये वेट है सामने पड़े हुए, काउंटर वेट, बेसिक सेक्शन, ये सब ले आए हैं। ये बाउंड्री है हमारी और वो सामने समंदर है। बहुत ही प्यारा व्यू है, माशाल्लाह।